अगर आप एक बार इस तरह से सूजी का हलवा बना लोगे तो आपका हलवा कभी सूखेगा नहीं। जितनी सूजी हो उसका 3 टाइम्स पानी लो, उसमें गुड़ इलायची के साथ उसे गर्म करो। घी, चीनी एंड सूजी का रेशो बराबर रखो, ये सबसे जरूरी है। पहले घी में ड्राई फ्रूट को भूनो, फिर सूजी को सुनहरा होने तक भूनो। गर्म पानी डालकर उसे ढक लो। फूलने के बाद चीनी ऐड करो। एंड में थोड़ा सा एक्स्ट्रा घी एंड ड्राई फ्रूट, केसर वाला दूध ऐड करो। अब हलवे का आनंद लो। वीडियो शेयर करो अपने लव्ड वन के साथ एंड मुझे फॉलो कर लो। बाय।